Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज 11 तारीख पर्यंत प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना 50 ରୁ 70 किलोमीटर बेगर बहीपे पवन एने पूर्वानुमान करिपाग विभाग सेपटे आसंता काली आउ एक लघुचाप नहीं संभावना जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि परुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुचंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखर आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतो तेज ट्रफ लाइन प्रभाव में गत 24 घंटे राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा लगी रही आगामी 11 तारीख पर्यंत राज्यर किसी स्थान में एभली वर्षा लगी रहा नहीं पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाए अधिकांश जिलापाई येलो वार्निंग जारी होता बेले किसी जिलापाई ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र बिजुली घड़घड़ी सहित घंटा को 40 ରୁ 70 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार पूर्वानुमान कर आज सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम और गजपति आदि 20ଟି जिला को प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर वर्षा समय यह जिलागुड़िक गोटे कि 2ଟି स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित 40 ରୁ 70 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग तेज आसंता काली पर्यंत संपृक्त जिलागुड़िक एभली पाग लगी रहिबो प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं किछि स्थान में अलर्ट जारी कर तेज किसी स्थान में अति प्रबल वर्षा लगी रही विभाग सेपरी आसंता 11 तारीख पर्यंत राज्यर किसी स्थान में वर्षा घड़घड़ी सहित बिजुली होगा नहीं पूर्वानुमान कर गत 24 घंटे राज्यर 3ଟି स्थान में प्रबल वर्षा रेकर्ड कर पुरी सर्वाधिक 77.2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर भद्रक चांदवाली में 56.4 मिलीमीटर और सोनपुर में 32.2 मिलीमीटर वर्षा होइछे एसहित एवं राज्य में से किसी गुरुत्वपूर्ण पाणीपाग स्थिति नहीं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका डॉक्टर मनोरमा महांती सूचना देते सेपटे दिनक पर बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि हो पारे पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग सेपरी 20ଟି जिला को येलो वार्निंग दी जाइए 20ଟି जिला को येलो वार्निंग देइछि पाणीपाग विभाग तेज पश्चिम ओडिशा अभ्यंतरण ओडिशा और उपकूल ओडिशार 20ଟି जिला को अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग आसंता 11 तारीख पर्यंत राज्यर विभिन्न जिले में एभली पाग लगी रहा नहीं सूचना दी जाइए 11 तारीख पर वर्षा कमिब अन्यपटे आसंता 9 तारीख बेलू आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होने संभावना रही अन्यपटे बढ़ुवा बात्या को नहीं बड़ अपडेट गतिपथ बदल बात्या शक्ति 2ଟି राज्य को नहीं बात्या विपद बात्या शक्ति नहीं बड़ सूचना देछि भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी सूचना मुताबक अरब सागर मौसुमी परवर्ती प्रथम बात्या शक्ति क्रमशः दुर्बल हो भारतर पश्चिम उपकूल दूरे जाउछे भारतीय पाणीपाग विभाग अनुसार यह बात्या बर्तमान ओमान रास अल हादद ठारू 220 किलोमीटर दक्षिण पूर्व और मासिरा द्वीप ठारू 250 किलोमीटर पूर्व रही झड़र केन्द्र निकट में पवन बेग घंटाप्रति 100 किलोमीटर ह्रास पाई 70 किलोमीटर को खसी आसी आईएमडी आकलन करिछि आसंता काली सुधा यह आहरी दुर्बल हो जाइथिबो बात्या शक्ति अक्टोबर 3 रे दाना बांधिबा परे महाराष्ट्र गुजरात उपकूल पर विपद संकेत जारी होइथिला किंतु यह पश्चिम दक्षिण पश्चिम दिगरे गति करी अरब सागर भारतीय उपकूल अपसरी जाउछे।